दोस्तों, ये मोहब्बत भी क्या चीज है, न जीने देती है न मरने देती है। रात दिन उसका चेहरा मेरी नजरों के सामने रहता है। लाख बुलाना चाहूं फिर भी नहीं बुला सकता। बस अब आप लोगों का सहारा है, दुआ कीजिएगा, क्योंकि अगर वो मुझे ना मिली तो मर ही जाऊंगा।